ओह नो, आज हमारा जो रैबिट है वो अंदर फंस गया है क्योंकि आसपास तो ट्रेन चल रही है, तो ये बाहर कैसे निकलेगा। तो हमें इसको बाहर निकालना पड़ेगा क्योंकि देखो ये ट्रेन कितनी स्पीड में चल रही है। तो ये बाहर कैसे आएगा, तो एक काम करते हैं, अपने एक ब्रिज बनाते हैं। रुको रैबिट, हम आपको निकाल लेंगे। तो चलो अब इस साइड आ जाओ। तो रैबिट को एक बार इस साइड बैठा देते हैं और हमें कुछ अब करना पड़ेगा। तो हम क्या कर सकते हैं भाई, चलो एक ब्रिज बनाते हैं। तो चलो ये हमारे पास पजल्स है, इसका एक अच्छा सा ब्रिज बनाते हैं ताकि ये बाहर आ सके। तो आपको साथ साथ में काउंट करना है हम कितनी पजल्स रख रहे हैं। तो ये 1 ब्लॉक हो गया, ये 2 ब्लॉक्स हमने रख दिए हैं। तो 2 ब्लॉक और ये 4 ब्लॉक्स हमने रख दिए। 5 ब्लॉक, 6 ब्लॉक और ये 7 ब्लॉक। 6 ब्लॉक्स हमने रखे। पहले इसको लगा के देखते क्या इस पे से ट्रेन चली जाएगी। तो नहीं, इसको थोड़ा और ऊपर बनाना पड़ेगा क्योंकि ट्रेन को तो अभी अड़ रहा है। तो चलो थोड़ा और उसको ऊपर बनाते हैं। तो चलो भाई ये 7 ब्लॉक और ये 8 ब्लॉक, हमने 8 ब्लॉक लगाए और 9 ब्लॉक और 10 ब्लॉक, 11 ब्लॉक और 12 ब्लॉक। वाह, काफ़ी ऊपर बन गया ये। तो अभी इस पर नीचे से आराम से ट्रेन चली जाएगी। तो चलो एक बार देख लेते हैं। तो जो हमारा ब्रिज है वो तैयार होने वाला है। तो फाइनली हमारा जो ब्रिज है वो तैयार हो गया और देखो ट्रेन भी इसके नीचे से आसानी से चली जा रही है। तो अभी हमारे रैबिट को बाहर लाना पड़ेगा। तो चलो रैबिट बाहर आ जाओ। तो चलो रैबिट इस साइड आ जाओ। तो रैबिट आ रहा है और ये चलो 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 चलो। पर ये क्या, ये तो इस पर चढ़ ही नहीं पा रहा है क्योंकि इस पर सीढ़ी तो लगी नहीं है। तो हमें एक छोटी सी सीढ़ी बनानी पड़ेगी। तो ये 1 ब्लॉक और ये 2 ब्लॉक और 3 ब्लॉक, इस साइड भी एक 1 ब्लॉक और 2 ब्लॉक। तो हमें एक छोटी सीढ़ी बनानी पड़ेगी। तो हमने 4 ब्लॉक रखे दोनों साइड और एक एक ब्लॉक और लगाने पड़ेंगे। तो चलो एक एक ब्लॉक और लगा दो। तो अरे वाह, ये तो अपने आप चढ़ गया। तो चलो हमारा जो रैबिट है वो बाहर आते जा रहा है। ओह वाह, रैबिट तो बाहर आ चुका है। देखो ये कितना खुश लग रहा है क्योंकि बाहर आ गया। तो अब ये थैंक यू बोल रहा है आपको कि आपने इसको बचा लिया है। तो चलो भाई अब वापस से ट्रेन के पास नहीं जाना है। तो चलो इस साइड आ जाओ, अभी रैबिट की गाड़ी आने वाली है तो कार को बुलाओ। तो ये आ गई हमारी कार, इस पर रैबिट बैठेगा। तो चलो भाई रैबिट इस पर बैठ जाओ और हमारी रिमोट कंट्रोल कार पे बैठ के रैबिट जाने वाला है। तो ये 3 2 1 गाड़ी स्टार्ट होने वाली है और ये हो गई। तो चलो भाई रैबिट बाय बाय, टाटा। अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो ऐसी नई वीडियो के लिए और वीडियो को लाइक कर लेना। तो चलो।